हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग एंड चैनल। आप सभी को स्वागत है मेरी वीडियो में। सो गाइस देखिए, मैं आ चुका हूँ गणेश मंदिर और आप देख रहे हैं कितनी तैयारियां हो चुकी हैं। ये स्टेज लग चुका है क्योंकि यहाँ पे परसों मेला स्टार्ट है, तो यहाँ पे प्रोग्राम होता है, बच्चे नाचते हैं, डांस करते हैं स्कूल के। तो गाइस ये देखिए कितनी अच्छी सजावट हो चुकी है। और गाइस मेला बस 2 दिन में शुरू होने वाला है और रथ यात्रा आपको पता ही है 19 सितंबर को निकलने वाली है। आप सभी लोग ज़रूर देखें। और ये हमारे गणेश जी, ये तो मैं आपको दिखा ही चुका हूँ। तो सो गाइस गणेश मंदिर हमारा कितना प्यारा सा सज चुका है। फूलों वगैरह से हमारे गणेश जी का भी श्रृंगार हो चुका है, देख सकते हैं आप। इन पे बहुत अच्छा श्रृंगार हो चुका है, अभी और अच्छा भी होगा क्योंकि अभी इनकी पूजा होगी। तो गाइस चलते हैं मेले। हेलो गाइस, अब हम आ चुके हैं मेला ग्राउंड में। और गाइस देखिए, अब हम चलते हैं अंदर। हमारे मेले की 2 दिन पहले की तैयारियां 2 दिन पहले की तैयारियां बहुत ज़ोरों तोरों से हो चुकी हैं। आप देख सकते हैं उस दिन की वीडियो में ये सब कुछ भी नहीं था और आज ये इतना सब कुछ हो चुका है। लाइटिंग वाइटिंग खूब हो चुकी है, आइसक्रीम की दुकानें भी लग चुकी हैं। तो गाइस मैं आपको दिखाता हूँ और अंदर जाके झूला वगैरह, दुकानें वगैरह। ये देखिए आइसक्रीम, हमारी स्टार्टिंग की आइसक्रीम। गाइस चलते हैं और अंदर। ये देखिए डेयरी फन का आइसक्रीम का स्टॉल लग रहा है और यहाँ सब अपने जो रजक वगैरह सरफा हमारे शहर के वो सब चीज़ लग रही हैं। और जो है जूस कॉर्नर, यहाँ जूस कॉर्नर अंदर और दुकानें हैं, अभी दिखाता हूँ मैं आप सभी को। जूस कॉर्नर में अभी लाइट नहीं जल रही है। जो है माँ शेरा वाली सुपर सॉफ्टी, सब जोरों शोरों से तैयारी चल रही है। आइसक्रीम की दुकानें लग चुकी हैं खूब सारी और यहाँ होटल लगते हैं सब खाने पीने के। सब कुछ दिखाऊँ मैं आप सभी लोगों को। अभी मैं आपको मेले के 2 दिन पहले की तैयारियाँ दिखा रहा हूँ। वो लाइट सिस्टम है उस कोने में। और ये देख सकते हैं आप झूलों की भी तैयारी खूब हो चुकी हैं। झूले लग चुके हैं, बस थोड़ी थोड़ी तैयारी रह गई है सब चीज़ों की। ये हमारी गाड़ी है देव नारियल आइसक्रीम वगैरह। ये देखिए झूले रखे हुए हैं और खूब तैयारी हो चुकी हैं। ये हमारा नाव वाला झूला। और अभी यहाँ की दुकानें रह गई हैं। ये सब 2 दिन में लग जाएंगी गाइस, 2 दिन में ही है क्योंकि यहाँ पर सब में दुकानें लगती हैं। क्योंकि बारिश पड़ रही है, हमारे ये काम नहीं कर पा रहे हैं। बाकी खूब काम हो चुका है हमारे मेले में। ये देखिए ब्रेक डांस, नाव झूला और जो खतरों का खिलाड़ी का झूला जो पूरा घूम जाता है। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये वाला। आप बैठे होंगे इसमें। ये सब ठेले वेलों ने अपनी जगह घेर ली है, सब बुक कर ली है। ये देखिए, कोई बात ना यार। देखिए ये सब दुकानें वुकानें लग चुकी हैं और सब तैयारियाँ हो चुकी हैं। ये सब दुकानें लग रही हैं जूस कॉर्नर वगैरह की, सॉफ्टी वॉफ्टी। ये मैं मेले के अंदर आ चुका हूँ। देखिए सब तैयारियाँ हो रही हैं। इस समय बारिश का मौसम है, कुछ काम नहीं हो पा रहा है इन सबका। सब काम रह गया है और मेले के 2 दिन रह गए हैं बस। गाइस खूब ज़ोरों शोरों से तैयारी चल रही है। आप भी आए मेले घूमने चंदोसी में। ये देखिए खूब तेज काम चल रहा है क्योंकि मेले को सिर्फ 2 दिन रह गए हैं। सब भगवान से प्रे करें बस 19 तारीख को ना पड़े बारिश और पूरे मेले ही ना पड़े। सब लोग इतनी मेहनत करते हैं, पैसा लगाते हैं अपना। तो गाइस देखिए मैं आपको दिखाता हूँ अभी और दुकानें। ये देखिए सबका माल रखा हुआ है यहाँ पे और सब अपनी अपनी दुकानें लगा रहे हैं। आप देख सकते हैं सब दुकानें लग चुकी हैं और लग भी रही हैं। ये देखिए गाइस सब दुकानें लग रही हैं। स्पेशल राजधानी कोई दुकान है ये देखिए। अभी बहुत काम रह गया और ये मेले के 2 दिन पहले का सीन है। सबके माल रखे हुए हैं बाहर। ये देखिए आज काम चल रहा है। ये देखिए फैशन बैंगल स्टोर, खूब सारी दुकानें लग रही हैं। ऑल ब्रशेस सेंटर, खूब अब लोग अपना अपना ब्रांड, अपनी अपनी चीज़ें बनाते हैं। ये देखिए पर्स वगैरह, खूब ज़ोरों तोरों से तैयारी चल रही है गाइस। तो गाइस आना ज़रूर आप सभी लोग। मिलते हैं मेले में। कांटेक्ट करना, कमेंट वमेंट करना और बताना कैसा लगा ब्लॉग। और कुछ आपको देखना हो तो बताना गाइस। तो चलते हैं गाइस अब घर की तरफ। मिलते हैं अगले ब्लॉग में। सब्सक्राइब लाइक करना ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मिलते हैं अगले ब्लॉग में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।
बाय बाय गाइस।